نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا لاتعداد مرتبہ شکر کے جس کی توفیق سے درس قرآن کے ان بابرکت لمحات میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے آپ احباب نے دوسرے پارے کی پہلی دو آیت مبارکہ سے کل درس قرآن سماعت کیا آج کا درس قرآن بھی اس مضمون کا بقیہ حصہ ہے اور اس میں اللہ رب العزت نے بقدر تفصیل اور بقدر وضاحت قبلہ کی تبدیلی کے حوالے سے چند اہم باتیں ذکر فرمائی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وما جعلنا القبلۃ التي كنت عليها کہ اے میرے حبیب ہم نے اس قبلہ کی تبدیلی اس لیے کی ہے جس پر آپ نماز پڑھ رہے تھے لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ تاکہ ہم ظاہر کر دیں کہ کون رسول کی پیروی کرتا ہے مِمَّنْ قَالِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ اور کون رسول کی پیروی سے منہ موڑتا ہے اب یہاں پر دو باتیں بڑی اہم ہیں آپ سب جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی تبدیلی کا حکم اس وقت ہوا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عصر کی دو رکعتیں پڑھ لی تھی اور دو رکعتیں ابھی رہتی تھی یعنی آپ پہلے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے عصر کی نماز دو رکعتیں پڑھ لی اور ابھی دو رکعتیں رہتی ہیں دو رکعتوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا کہ ادھر سے منہ ہٹا کر خانہ کعبہ کو اپنا قبلہ بنا لو اب ایک بات یہ کہ یہ حکم بعد میں بھی ہو سکتا تھا چار رکعتوں کے بعد بھی ہو سکتا تھا اگلے دن بھی ہو سکتا تھا اگلی نماز کے ٹائم میں بھی ہو سکتا تھا دوران نماز اس حکم کا نازل ہونا یقیناً وہ ذہن میں یہ سوال پیدا کرتا ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ جس بنا پر دوران نماز حالت نماز میں اللہ کے نبی کو حکم ہوا کہ ادھر سے وہ موڑ کر قبلہ کی طرف کر لو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا جواب خود قرآن میں دے دیا لِنَعْلَمَ تاکہ ہم قیامت تک ظاہر کر دیں مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ کے دوران نماز حکم ملنے کے بعد کون رسول کی پیروی کرتا ہے اور کون رسول سے منہ موڑتا ہے اب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین
वो तो इसी इंतजार में रहते थे कि अल्लाह रसूल का हुक्म कानों में पड़े और फौरन उसकी ताबेदारी में अपने आप को पेश कर देते थे। और यहाँ पर एक और बात भी अर्ज कर दूं, लेनामा का बास कुरान पाक के तर्जुमों में ये तर्जुमा किया हुआ है कि ताकि हम जान सकें, ताकि हम मालूम कर सकें, ताकि हमें पता चले, ये तर्जुमा गलत है। इसलिए अल्लाह को तो सब कुछ का पहले से इल्म है, वो अलाकुल्ले शहीन कदीर भी है और बिकुल्ले शहीन अलीम भी है, हर चीज पर कादिर भी है और हर चीज को जानने वाला भी है, हर चीज का इल्म भी है। यहाँ पर लेनामा का मतलब होगा ताकि हम साहिब करें हजूर की गुलामी में, हजूर की इत्तेबा में, हजूर की इत्तेदा में जो जो नमाज पढ़ रहे हैं, कौन दौरान नमाज रसूल के फिरने पे अपने आप को रसूल के पीछे रखता है और कौन जो है अपनी मर्जी करता है, लेकिन कुर्बान जाइए सहाबा किराम की अजमत पर और सहाबा किराम के इश्क और मोहब्बत पर, जब उन्होंने देखा कि हजूर ने इधर से इधर मुंह फेर लिया, उन्होंने भी लम्हा बराबर नहीं सोचा कि हम क्या करें और क्या ना करें, बस उन्होंने ये देखा हजूर ने मुंह मोड़ लिया, उन्होंने भी हजूर के पीछे मुंह मोड़ के बात सुना। अलामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला ने इस मुकाम पे बड़ी कमाल तर्जुमा निकल के आपके सब के लिए आप फरमाते हैं कि अज़ा अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, अज़ा अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी और नमाज तेरे दीदार का एक बहाना बनी, अदादीब सरापा नियाज़ थी तेरी, किसी को देखते रहना ये नमाज़ थी मेरी, किसी को देखते रहना ये नमाज़ थी मेरी। उससे आपा वो इबादत तो खुदा में खड़े होते थे, लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम मोहब्बत और इश्क रसूल की कैफियत में वो अपने आप को हर तरफ रखते थे। वो कहते हैं ना कि जिस तरफ वो नजर नहीं आते हम वो रास्ता ही छोड़ देते हैं, जिस तरफ वो नजर नहीं आते हम वो रास्ता ही छोड़ देते हैं, और काबा भी बदलता है उधर रियाज जिस तरफ वो मुंह मोड़ देते हैं। ठीक है, हुजूर के तो मुंह मोड़ने पे अल्लाह काबे का हुक्म जो है तब्दील कर देता है। अल्लाह फरमाते हैं लेनामा ताकि हम जाहिर कर दे कौन हजूर के पीछे खड़ा है, कौन हजूर से दूर चला जाता है। फरमाया वही का ला कबीरतु इल्ला अल्लज़ी हदल्लाह, फरमाया ये बड़ा मुश्किल फैसला था मगर उनके लिए नहीं जिनके दिलों को अल्लाह ने हिदायत के नूर से भर दिया। यकीनन ये मुश्किल मामला है। सहाबे किराम रहमतुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अपनी इस कैफियत के बारे में एक हदीस मुबारक है बुखारी शरीफ की, उससे ये बात और मजीद वाज़ह होगी और समझ आएगी। हजूर सल्लम की जिंदगी के आखिरी अय्याम, आप सब जानते हैं कि हजूर को आखिरी दिनों में बुखार ने अपनी लपेट में लिया हुआ है, और बुखार की वजह से हजूर सल्लम मस्जिद में नमाज पढ़ने और पढ़ाने के लिए नहीं आ रहे थे। हजूर सल्लम ने हुक्म दिया कि मरू अबा बकरी नहीं युसल्ली अमिन नास, कि मेरे अबू बकर को हुक्म दो कि वो मेरी जगह पे नमाज पढ़ाए, मेरी जगह पे नमाज पढ़ाए। ये हजूर ने हुक्म न समझ ये फरमा दिया कि मेरे पास इमाम का जो हकदार है और अहल है वो अबू बकर, आपने जब भी अपनी जगह पे नमाज पढ़ने का पढ़ाने का आर्डर किया तो हजरत सदीक अकबर के लिए, हजरत सदीक अकबर की ड्यूटी लग गई, आप नमाज पढ़ा रहे हो, हजूर सल्लम ने एक नमाज के टाइम पे चाहा कि मैं देखूं कि मेरे गुलाम मेरे सदीक के पीछे कैसे नमाज पढ़ते हैं। आप जानते हैं कि जहां पर हजूर का मजार अकदस है, जहां पे हजूर का दरबार अकदस है, जहां पे रोजे रसूल है, यही हजरत अम्मा आयशा का हुजरा था,
हजरत उमर आयशा का हुजरा, ये अल्लाह के नबियों का खासा है कि उनको जहां पे मौत आती है उनकी वहीं पे कब्र बनती है। ठीक है, तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर आयशा के हुजरे में थे और यहीं पर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम अल्लाह की बात नाम ले गए और फिर यहीं पर आपका कब्र अनवर मजार अकदस गुंबद खजरा वगैरह उसी का है। अब साथ ही जो है वो अपना मस्जिद नबवी का मिंबर है, मेहराब है, और उससे सब अम्मा आयशा के हुजरे में सदीक अकबर नमाज पढ़ा रहे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में ख्याल आया, मैं देखूं कि मेरे सिद्दीक के पीछे लोग नमाज कैसे पढ़ते हैं। हजूर सल्लम ने हजरत अम्मा आयशा के हुजरे का पर्दा हटाया और यह देखने के लिए कि मैं देखूं सिद्दीक के पीछे कैसे नमाज पढ़ रहे। अब सहाबा के नाम कहते हैं जब हजूर ने वो पर्दा हटाया फहमना अन नफ्तातना मिना फरहत रुयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हजूर ने वो पर्दा हटाया ना हमें ऐसे लगा कि जैसे मस्जिद में कुरान खुल गया, ऐसे लगा जैसे कुरान खुल गया। फहमना अन नफ्तातना मिना फरहत रुयत नबी, और हमारे लिए इम्तिहान आ गया कि हजूर को देखने की खुशी में नहीं मालूम हमारा क्या हाल है। हम मुश्किल में पड़ गए, इम्तिहान में पड़ गए कि नमाज पूरी करें या हजूर को देखें। जैसे कुरान खुल गया, देखिए हालत नमाज है, हजूर से सलाम अम्मा आयशा के हुजरे से जाग रहे, लेकिन सहाबे किराम को नमाज भूल गई और हजूर के दीदार में मस्त हो, हजूर के दीदार में मस्त हो। जब सहाबा की ये कैफियत हजूर ने देखी ना, आपने ये भी फरमाया तुम्हारी नमाज छूट गई, आपने फरमाया अपनी नमाज को मुकम्मल कर, अपनी नमाज को मुकम्मल कर। और दिन शाद एक शायर शायर सराय का वो कहता है कि काफ काजी खोल किताब, काफ काजी खोल किताब, उन्हु वक्ते नमाज उन्हु याद आ गए, एक बैतू दोहे फर्ज अजीम ने मेरी सोच तो पढ़ी तारा है। दिल शाद नमाज कजा चा पढ़सू, दिल शाद नमाज कजा चा पढ़सू, उठो अदब करो सरकार। अरे नमाज की तो कजा है, वो कजा पढ़ लेंगे, पर दीदारे रसूल की कजा को कैसे अदा है। ठीक है, नमाज घर कजा हूं फिर अदा हूं, इन निगाहों की कजा का पता। ठीक है, वो सहाबे किराम ने हालत नमाज में गुलामी रसूल और इश्क रसूल की वो मिसाल बयान कर दी जो कयामत तक हमारे लिए दलील है। और अल्लाह भी ये फरमा रहे हैं नालम मन यत्ता को रसूल, ताकि हम जाहिर कर दें किसका ईमान रसूल के साथ पक्का है और किसका ईमान जो है वो अपनी मर्जी पे चलता है। और हमारा कामयाब वही होगा जिसका ईमान रब और उसके रसूल की ताबेदारी में होके रहेगा। और फरमाया जो हमने पहले बैतुल मुकद्दस की तरफ मुड़ करके नमाजें पढ़ी हैं कहीं वो जाय तो नहीं हो गए, तो अल्लाह ने उनको यकीन दिलाने के लिए ये बात इरशाद फरमाई कि नेकी नेकी होती है और उसका अजर कभी जाया नहीं होता। खाना काबा के किबला बनने से पहले जो तुमने बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ी है अल्लाह फरमाता है वो भी मेरी बारगाह में काबिले कबूल है, और जो इधर मुंह करके नमाज पढ़ोगे वो भी काबिले कबूल है। फरमाया इन्नल्लाहु बिन्नासि लरऊफुर रहीम, अल्लाह ताला लोगों के साथ नरमी करने वाला और रहम करने वाला है। और फरमाया कद नरा तकद्दुब वजहिक फिस समा, अल्लाह की मोहब्बत देखे हुजूर के साथ, हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना हम देख रहे थे, हम देख रहे थे हुजूर की ख्वाहिश थी ना कि काबा जो है ये ना हो और ये बन जाए, किबला इधर हो जाए, तो ये ख्वाहिश दूसरे सलम रख के आसमान की तरफ देख के इल्तिजा भी करते, दुआ भी करते, आरजू भी जाहिर करते। अल्लाह ने फरमाया कब नरा तकल्लुबा, ऐ महबूब आपके चेहरे का बार बार आसमानों की तरफ उठना हम देख रहे हैं। फला नुवल्ली अन्नका किबलतन तरदा, और ऐ हबीब ये काबा की तब्दीली इसलिए नहीं कि मैं कोई अपनी शोहरत के लिए ये कर रहा हूं, इसलिए नहीं कि अपनी कुदरत दिखाने
करने के लिए कर रहा हूं, इसलिए नहीं कि मुझे बार बार हुक्म बदलने का शौक आ गया, इसलिए लेकर ये काबा की किबला की तब्दीली इसलिए कर रहा हूं ताकि मेरा हबीब मोहम्मद राजी हो, मेरा हबीब मोहम्मद राजी हो। आज हजरत अलैहिस्सलाम ने इस मकाम में कमाल तर्जुमा आप फरमाते हैं, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम, यानी तो आलम चाहते हैं कि अल्लाह राजी हो जाए, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम और खुदा चाहता है रजाए, यानी हमारी ख्वाहिश है अल्लाह राजी हो जाए और अल्लाह की मर्जी क्या है कि मेरा नबी मोहम्मद राजी हो। फरमाया ये इसलिए बदला ताकि ऐ हबीब तर्दा तेरी रजा के लिए, ताकि तू खुश हो जाए, तू राजी हो जाए। पवन वजह कशतर मस्जिद हराम, अपने चेहरे मस्जिद हराम की तरफ फेर लो, और ऐ मुसलमानों तुम भी जहां जहां पे नमाज पढ़ रहे हो तुम भी अपने चेहरे अब बैतुल मुकद्दस की बजाय खाना खाने की तरफ कर लो। तो अब ये जो हुक्म है क़यामत तक यही लागू होगा अहले इस्लाम के लिए, अहले ईमान के लिए, ये जो किबला होगा वो खाना काबा होगा, और इसी खाना काबा को किबला बनाना जो है ये हमारी नमाज के लिए शर्त भी है। जिसकी नमाज की सिमत में किबला खाना काबा होगा उसकी नमाज शरई एतबार से फिकी एतबार से जो है काबा कबूल होगी, और जो अपनी मर्जी से कभी बैतुल मुकद्दस की तरफ, कभी उसका मशरक वाला किनारा, कभी मगरब वाला किनारा, या किसी और सिमत को किबला बना के नमाज अदा करेगा उसकी नमाज काबिल कबूल नहीं होगी। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला काबा की तब्दीली से जो हमें सबक मिला है इश्क रसूल का, मोहब्बत रसूल का, सहाबा के तरीके का और नमाज के होने ना होने का, अल्लाह ताला हमें इसके मुताबिक अपनी नमाजें अदा करते रहने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हमारी अपनी नमाजों में इश्क रसूल और मोहब्बत रसूल की लज़्ज़तें पैदा फरमाए।